जम्मू से अगर मौसम के हवाले से बात करें तो इस वक्त यहाँ अचानक मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। तो कई इलाकों में तेज हवाओं के साथ भारी बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है और मौसम लगातार बिगड़ता नजर आ रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, जम्मू शहर में इस समय तेज हवाओं के साथ बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। कुछ इलाकों से खबरें आ रही हैं कि तेज बारिश और हवाओं की वजह से बिजली सप्लाई भी प्रभावित हुई है और कई जगह लाइट चली गई है। मौसम विभाग ने अगले 4 से 6 घंटों के लिए भारी बारिश और थंडरस्टॉर्म का अलर्ट जारी किया है, जिसमें तेज गरज और बिजली चमक सकती है। हालांकि रात तक मौसम में सुधार की संभावना जताई जा रही है। आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं आप ये वीडियो किस जगह से देख रहे हैं और आपके इलाके में मौसम और बिजली की क्या स्थिति है।